अगर आपने अपने चैनल टेक टू बूम को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस जल्दी से मिल जाए। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गाइड करूंगा 35,000 रुपीज़ के बजट के अंदर पीसी बिल्ड करने में। दोस्तों ये बिल्ड काफ़ी मज़ेदार होने वाली है क्योंकि इस बिल्ड के अंदर 35,000 रुपीज़ में आपका एक एक पैसा वसूल रहेगा। 35,000 रुपीज़ जो आप स्पेंड करोगे इस बिल्ड को बनाने के अंदर तो आपको वाकई लगेगा हाँ यार एक एक रुपया मेरा जो है पूरा पैसा वसूल हुआ है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपके समझ में आ जाएगा इस गाइड के अंदर कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है फहाद, आप देख रहे हैं टेक टू बूम। चलिए आगाज करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हम प्रोसेसर की। तो दोस्तों प्रोसेसर इसमें जो हमने लिया है Ryzen का 1300X प्रोसेसर लिया है जो कि 4 कोर्स और 4 थ्रेड्स का प्रोसेसर है और जिसकी बेस फ्रीक्वेंसी है 3.5 गीगाहर्ट्ज की और उसकी बूस्ट फ्रीक्वेंसी अप टू 3.7 गीगाहर्ट्ज। तो इसमें कैशे हमें 8 MB तक की मिल जाती है। उसकी जो TDP है वो है 65 वॉट की। दोस्तों यकीन मानिए ये जो प्रोसेसर है 1300X Ryzen 3 1300X ये बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर है। इस वक्त ये मार्केट में हमें इजिली मिल जाएगा 6,500 रुपये कीमत में। और 6,500 रुपये कीमत हालांकि इंटेल के भी प्रोसेसर आ रहे हैं, जैसे कि इंटेल का जो 8th जनरेशन का Pentium G5400 प्रोसेसर है तो वो हालांकि डुअल कोर हाइपर थ्रेडिंग प्रोसेसर है, लेकिन उसके कंपैरिजन में इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी है दोस्तों, क्योंकि हमें इसमें फिजिकल कोर्स पूरी 4 मिल जाती हैं 4 थ्रेड्स के साथ में। और ओवरऑल अगर आप बेंचमार्क्स वगैरह भी कंपेयर करेंगे तो इस बजट के अंदर इस वक्त 6,500 रुपए में Ryzen 3 1300X बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर है और बहुत ही अच्छी वैल्यू फॉर मनी इस वक्त हमें प्रोवाइड कर रहा है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं मदरबोर्ड की। दोस्तों मदरबोर्ड में मैंने चूज करा है B450 चिपसेट का MSI B450 Pro VDH V2 मदरबोर्ड। और दोस्तों ये मदरबोर्ड हमें मिल जाता है 6,500 रुपए का इस वक्त। अब दोस्तों आप ये सोच रहे हो कि यार 6,500 रुपए का मदरबोर्ड 6,500 रुपए का प्रोसेसर, यानी कि मदरबोर्ड की जो कीमत है लगभग प्रोसेसर की बराबर ही आ रही है। तो यार इतना महंगा मदरबोर्ड जो यानी कि प्रोसेसर के बराबर कीमत का क्यों चूज करा? दोस्तों एक बहुत बड़ा इसका रीजन है B450 चिपसेट मदरबोर्ड को लेने का। सबसे पहला रीजन तो ये दोस्तों अभी जैसे कि रूमर्स निकल के भी आ रहे हैं AMD के जो 300 चिपसेट सीरीज के मदरबोर्ड जितने भी हैं तो AMD ने ये कहा है, ये रूमर्स अभी निकल के आए कि प्रोबेबली इसके ऊपर जितने भी अब जो फर्दर प्रोसेसर आएंगे यानी 3000 सीरीज के और उसके ऊपर के जो भी प्रोसेसर आएंगे 3000 सीरीज के ऑलमोस्ट लॉन्च ही होने वाले हैं 1-1.5 महीने बाद, तो 300 सीरीज के चिपसेट पे उनको सपोर्ट नहीं मिलेगी, यानी कि कोई बायोस अपडेट वगैरह ऐसी नहीं आएगी। तो ऐसे रूमर्स निकल के आए। पहला तो ये रीजन है कि B450 सीरीज के चिपसेट जो है फ्यूचर प्रूफ रहेगा आपका मदरबोर्ड के आगे भी इन फ्यूचर अगर आप 3000 सीरीज का जैसे अभी लॉन्च हुआ था और अगले साल जो है आप 3000 सीरीज का कोई अपग्रेड करना चाहो उसकी अगले साल तक, क्योंकि 4000 सीरीज आ जाएगी Ryzen लॉन्च कर देगा या 3000 सीरीज के ये और नए वेरिएंट्स लॉन्च कर दे उसकी सीरीज ही के, तो अगले साल तक आप B450 अपने मदरबोर्ड की पर वो आप इजीली अपग्रेड कर पाओगे। तो ये मदरबोर्ड जो है B450 सीरीज का काफी अच्छा है, काफी फ्यूचर प्रूफ है। और क्योंकि जैसे कि AMD ने कहा ही है कि 2020 तक जितने भी प्रोसेसर लॉन्च होंगे तो B450 सीरीज की स्पेशली जो है वो सारे ही मदरबोर्ड सपोर्ट करेंगे एक छोटी सी बायोस अपडेट करने के बाद में। दोस्तों 6,500 रुपए आप जो लगाओगे मदरबोर्ड को लेने में तो उससे आपकी फ्यूचर प्रूफिंग बनी रहेगी। इवन जो 2020 में भी AMD के Ryzen सीरीज के प्रोसेसर लॉन्च होंगे उसमें भी आप इजीली अपग्रेड कर पाओगे। तो है ना काफी वैल्यू फॉर मनी 6,500 रुपए अभी इन्वेस्ट करना है इसके अंदर कि आपको कोई मदरबोर्ड में कोई टेंशन नहीं रहेगा यार मुझे अपग्रेड करना है, सिर्फ एक अपना आप CPU चेंज करो, क्योंकि मदरबोर्ड ही सबसे ज्यादा खलता है कि यार मदरबोर्ड हमें पूरा नया लेना पड़ रहा है सिर्फ नया प्रोसेसर लेने के लिए। तो मदरबोर्ड चेंज करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी और आप नया CPU लेटेस्ट Ryzen सीरीज का 2020 में भी जो लॉन्च होगा उसको भी आप इजिली अपग्रेड कर पाओगे इस मदरबोर्ड के ऊपर। और इसके अलावा ये जो मदरबोर्ड है 6,500 में काफी अच्छी वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर देता है। फ्यूचर प्रूफ होने के साथ साथ इसमें हमें जो भी लेटेस्ट है M2 स्लॉट और जितनी भी USB पोर्ट्स वगैरह हैं 3.0 की सब लेटेस्ट हमें इजीली मिल जाती हैं डुअल चैनल DDR4 रैम सपोर्ट के साथ में। दोस्तों ये तो हो गया हमारा मदरबोर्ड। अब हम बात कर लेते हैं बहुत ही अहम कंपोनेंट की, ग्राफिक्स कार्ड की, जो कि CPU जितनी अहमियत रखता है। दोस्तों ग्राफिक्स कार्ड के मामले में बताऊं आपको, ग्राफिक्स कार्ड प्रेजेंटली मार्केट में बहुत सारे सेकंड हैंड मिल रहे हैं, तो इसलिए हम सेकंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड लेंगे। सेकंड हैंड आपको 1050 Ti जैसा 4 GB ग्राफिक्स कार्ड किसी भी कंपनी का हो, चाहे MSI का हो, Zotac का हो, Asus का हो, तो आराम से इस वक्त मार्केट में मैंने देखा 7,500 से 8,000 रुपये कीमत में हमें सेकंड हैंड 1050 Ti ग्राफिक्स कार्ड 4 GB का मिल जा रहा है इजिली। और इसके अलावा भी मैंने सेल होते हुए देखा 1060 का 6 GB वाला वेरिएंट भी लगभग 9,000 रुपये कीमत में, 8 से 9,000 रुपये कीमत में। दोस्तों फिलहाल हम 1050 Ti को ही चूज करेंगे सेकंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड। तो सेकंड हैंड इस वक्त क्योंकि जैसे कि आपने देखा ना माइनर्स वगैरह जितने थे तो वो लोग भी काफ़ी अपने ग्राफिक्स कार्ड हम निकाल रहे हैं क्योंकि माइनिंग का क्रेज काफ़ी डाउन हो गया है, क्रिप्टो करेंसी अब से डाउन चल रही है और नए GPUs भी आ गए हैं मार्केट में, तो इसलिए और जो अपने माइनर्स वगैरह है वो सेल भी कर रहे हैं अपने पुराने ग्राफिक्स कार्ड। दोस्तों इस वक्त 1050 Ti आपको इजीली मिल जाएगा लगभग 7,500 से 8,000 रुपये का, तो इसकी हम कीमत मान लेते हैं 8,000 रुपये। तो 8,000 रुपये में एक सेकंड हैंड 1050 Ti 4 GB ग्राफिक्स कार्ड आप इजीली ले सकते हैं। और 1050 Ti हम सभी जानते हैं बहुत ही अच्छे फ्रेम रेट 40 से 50 FPS तक आराम से लेटेस्ट जितने भी गेम
गेम्स है उसमें निकाल देता है। कुछ गेम्स में मीडियम सेटिंग्स पे और कुछ गेम्स में हाई सेटिंग्स के ऊपर। दोस्तों ये तो हो गया हमारा ग्राफिक्स कार्ड। अब हम बात कर लेते हैं हार्ड डिस्क की। तो हार्ड डिस्क वही हम 1 TB के अंदर WD कैवियर ब्लू हार्ड डिस्क ले लेंगे, जो कि हमें इजीली मिल जाती है मार्केट में लगभग 2800 से 3000 रुपए की। तो उसका हम मैक्सिमम प्राइस 3000 रुपए कंसीडर कर लेते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम रैम की। दोस्तों रैम इस वक्त हम लेंगे इसके अंदर 8 GB की DDR4 रैम 3000 मेगाहर्ट्ज की कॉर्सर वेंजियंस LPX सीरीज ब्लैक वाली, जो कि हमें इस वक्त इजीली मिल जाएगी मार्केट में लगभग 3750 रुपए की। तो 8 GB आप इस वक्त अभी रैम ले लें, क्योंकि अभी जरा हम बजट टाइट है हमारा, 35,000 रुपए की हम बिल्ड कर रहे हैं। उसके बाद आप फर्दर चाह रहे हैं वही सेम रैम जो है आप 8 GB और उसके अंदर लगा सकते हैं और अपनी 16 GB रैम कर सकते हैं। और 8 GB की इस वक्त रैम प्रेजेंटली जो है सफिशिएंट है। तो बहुत ही इक्का दुक्का गेम को छोड़ करके जितने भी लेटेस्ट गेम्स है 8 GB की रैम इस वक्त आराम से हैंडल कर लेगी 3000 मेगाहर्ट्ज की। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पावर सप्लाई यूनिट की, जो सारे कंपोनेंट्स को हमारे पावर देगा। तो पावर सप्लाई इसके अंदर 450 वाट का सफिशिएंट रहेगा। तो 450 वाट का इसके अंदर आप या तो कॉर्सर का जो फेमस है 450 वाट का VS450 जो है वो ले सकते हैं, या फिर एक एंटेक का भी आता है एंटेक BP450S, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो एंटेक वाला जो है आपको लगभग मिल जाएगा 2100-2200 रुपए का, 200-300 रुपए सस्ता कॉर्सर वाले से। तो आप एंटेक का ले लिए, 200-300 रुपए आपके बच जाएंगे इजिली। और ये भी बहुत अच्छा पावर सप्लाई है जो कि सफिशिएंट रहेगा आपके जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनको पावर देने के लिए। तो दोस्तों ये हो गया हमारा पावर सप्लाई। तो अब हम बात कर लेते हैं कैबिनेट की, जिसमें ही सारे हम अपने कंपोनेंट्स को असेंबल करेंगे। तो कैबिनेट मैंने इसके अंदर बजट को हमारे टाइट देखते हुए लिया है, जिसमें हमें थोड़ा अच्छा लुक वगैरह भी आ जाए। एंटेक का ही NX200 कैबिनेट। दोस्तों इस कैबिनेट के अंदर हमें साइड में ट्रांसपेरेंट पैनल पूरा मिल जाता है और इसमें शराउड वगैरह भी जो है कवर्ड पूरा शराउड जो हमें मिल रहा है। तो इस तरह का हमें शराउड भी इसके अंदर मिल जाता है और साइड में पूरा ट्रांसपेरेंट पैनल तो मिलता ही है। और सामने इसके अंदर फ्रंट में एक हमें RGB LED एक पूरी बीच में सीधी लाइन सी मिल जाती है, जो कि देखने में काफी अच्छी लगती है। दोस्तों ये कैबिनेट हमें मिल जाता है लगभग 2500 रुपए की कीमत के अंदर। और दोस्तों अब एक और कंपोनेंट्स के अंदर मैं ऐड करने जा रहा हूं, जिसको सुन के आपको मजा आ जाएगा, क्योंकि हमारे अभी 35,000 रुपए पूरे नहीं हुए हैं। इसके अंदर हम और ऐड करेंगे WD ग्रीन 250 GB की SSD। हाँ दोस्तों WD की 250 GB की SSD हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे, जो कि बहुत ही अच्छी प्रेजेंटली वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर रही है। लगभग ये हमें मिल जा रही है 2450 रुपए की इस वक्त। और ये आपकी पूरी ओवरऑल परफॉर्मेंस पीसी की बहुत ही बेहतरीन कर देगी। तो आपको सॉफ्टवेयर अगर इंस्टॉल करने में भी कोई भी हजल नहीं होगा, चाहे बड़े ही सॉफ्टवेयर क्यों ना हो, क्योंकि 250 GB की कैपेसिटी हमें अच्छी खासी मिल रही है। दोस्तों आप सारे ही कंपोनेंट जितने भी हम उनका अगर सम अप करते हैं उनकी वैल्यू जो है, तो लगभग हमारी कीमत हो जाती है 34,900 रुपीज, यानी कि राउंड फिगर में आप 35,000 रुपए कह लें। और दोस्तों ये जो पूरी बिल्ड है आपकी बहुत ही बेहतरीन मिल जाती है। जितने भी लेटेस्ट गेम्स है आपके आराम से 40 to 50 FPS के ऊपर, जैसा कि मैंने बताया, आपको GPU CPU और रैम मिलकर आराम से हैंडल कर लेंगे। दोस्तों है ना ये बिल्ड वैल्यू फॉर मनी, जिसमें आपके सारे ही जितने भी टास्क हैं, चाहे वो वीडियो एडिटिंग से हो, फोटो एडिटिंग से रिलेटेड हो, गेमिंग से रिलेटेड हो, आराम से कर पाएंगे। और साथ ही B450 चिपसेट का मदरबोर्ड होने की वजह से आपका ये पूरी बिल्ड जो है एक तरह से फ्यूचर प्रूफ बन जाती है CPU को अपग्रेड करने में। तो वेल गाइस ये थी हमारी बिल्ड 35,000 रुपए की कीमत के अंदर। इसके अलावा भी आपका कोई सवाल हो इस बिल्ड से रिलेटेड, आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों मैंने एक फेसबुक ग्रुप बनाया है टेक टू बूम का, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है इस वीडियो के। तो उस ग्रुप को आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आप कोई भी डिस्कशन टेक से रिलेटेड, कंप्यूटर बिल्ड से रिलेटेड आप कर सकते हैं, और वहाँ पे भी मैं आपको जल्द से जल्द जवाब दे दूंगा, या फिर और भी ग्रुप मेंबर से वहाँ पे डिस्कशन कर सकते हैं। और इसके अलावा भी आप मुझे ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी टेक टू बूम के फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी मैं एक्टिव रहता हूँ, वहाँ पे भी आपके सवालों को मैं जवाब दे देता हूँ। दोस्तों ये वीडियो पसंद है तो इसे जल्दी से लाइक बटन दबा के लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दिए। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लिए, साथ में बेल आइकन का बटन दबा दिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ढेर ऑसम टेक वीडियोस, पीसी बिल्ड्स, अनबॉक्सिंग्स और रिव्यूज भी लेकर के आता रहता हूँ। सो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, कीप स्माइलिंग, जय हिंद।